कहाँ रह गए बाबू मलवा बनाया। आई थे बाबू जमौनी ये करत रहे तबीयत ना ठीक बा। ये कैसे ये यार तो का माल बनाओ क्या है ना तो दुकान में आप ढाई ढाई उड़ा थे यार। तबीयत ना ठीक है यार और खांसी बहुत तेज है उसे। फिर तो ये कहाँ से आई है यार तो तुम क्या माल बनाए थे का वो कौन में रात का कुछ खाए वाए तो नहीं आया यार। नहीं यार तबीयत खराब बा खांसी आवत है बहुत तेज। माल बनाओ कहने के डर मुंह बैठे कहना बनाई थे कहाँ बैठ गया यार।